सबसे पहले देखिए ग्रीस भर लेंगे। ये भर गया। देखिए ये कैप को लगा लेंगे। कैप हमारा लग चुका है बेरिंग का। देखिए इसके बाद एक वो है, देखिए ये ढक्कन है इसका है। ये देखिए बुश का ढक्कन है। देखिए इससे सुरक्षित रहता है। ये लग चुका है। ये है बुश। देखिए बुश है। इसके बाद हम इस तरफ से ग्रीस भरेंगे। देखिए ग्रीस, ये देखिए ये हमने ग्रीस अच्छी तरीके से इसको भर लिया। देखिए ये ढक्कन इसको लगा दिए हैं। ये फुल हो गया तो चक्का हमारा हो गया। एक्सल में लगा ले रहे हैं ग्रीस। तो चक्का फिट कर लेंगे। ऐसे चक्का फिट कर लेंगे।